ये देखो बच्चों, एप्पल ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं सेब इस ट्रैक्टर। ट्रैक्टर ये को लाल सेब का सेब ट्रैक्टर बना जैसा दो। ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों, बनाना ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं केला ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर पीले को केले केले का वाला ट्रैक्टर बना ट्रैक्टर दो। है। ये देखो बच्चों, मैंगो ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं आम ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर है को बच्चों आम का आम ट्रैक्टर बना दो। ट्रैक्टर। ये देखो बच्चों, ऑरेंज ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं संतरा ट्रैक्टर। ये है इस ट्रैक्टर संतरा को जैसा संतरे का गोल ट्रैक्टर मटोल बना दो। ट्रैक्टर। ये देखो बच्चों, ग्रेप्स ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं अंगूर ट्रैक्टर। ये है इस ट्रैक्टर बैंगनी को अंगूर अंगूर का वाला ट्रैक्टर बना ट्रैक्टर दो। चमक रहा है। ये देखो बच्चों, पाइनएप्पल ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं अनानास इस ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को ये अनानास का ऊपर से ट्रैक्टर हरी बना दो। पत्ती वाला अनानास ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों, वाटरमेलन ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं तरबूज ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर को बड़ा सा तरबूज का तरबूज ट्रैक्टर बना दो। ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों, पपाया ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं पपीता ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर को रंगीन पत्ते पपीते का वाला ट्रैक्टर बना दो। ट्रैक्टर है। ये देखो बच्चों, कोकोनट ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं नारियल ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर को नारियल ट्रैक्टर नारियल का समुंदर ट्रैक्टर बना पास दो। चल रहा है। ये देखो बच्चों, पोमेग्रेनेट ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं अनार ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर है को लाल अनार का अनार ट्रैक्टर वाला बना दो। ट्रैक्टर। ये देखो बच्चों, स्ट्रॉबेरी ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं स्ट्रॉबेरी इस ट्रैक्टर। ट्रैक्टर ये को कितना प्यारा स्ट्रॉबेरी का ट्रैक्टर ट्रैक्टर है। बना दो। ये देखो बच्चों, लीची ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं लीची ट्रैक्टर। ये इस है ट्रैक्टर लीची को लीची का ट्रैक्टर। ट्रैक्टर बना दो। ये देखो बच्चों, चेरी ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं चेरी ट्रैक्टर। चेरी इस ट्रैक्टर ट्रैक्टर को गोल गोल चेरी का पहियों ट्रैक्टर के बना साथ दो। घूम रहा है। ये देखो बच्चों, कीवी ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं कीवी ट्रैक्टर। ये इस हरे ट्रैक्टर को रंग का कीवी का कीवी ट्रैक्टर बना ट्रैक्टर दो। है। ये देखो बच्चों, ब्लूबेरी ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं ब्लूबेरी ट्रैक्टर। इस ब्लूबेरी ट्रैक्टर को ट्रैक्टर ब्लूबेरी नीली का ट्रैक्टर होती बना है। दो। ये देखो बच्चों, पियर ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं नाशपाती ट्रैक्टर। इस नाशपाती ट्रैक्टर को जैसा पियर का ट्रैक्टर ट्रैक्टर कितना बना दो। अनोखा है। ये देखो बच्चों, पीच ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं अंडू ट्रैक्टर। इस ये ट्रैक्टर मुलायम को अंडू पीच का ट्रैक्टर ट्रैक्टर बना है। दो। ये है बच्चों, ड्रैगन फ्रूट ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं ड्रैगन फ्रूट इस ट्रैक्टर। ट्रैक्टर को ये ड्रैगन है फ्रूट का ड्रैगन ट्रैक्टर बना फ्रूट दो। ट्रैक्टर। ये है बच्चों, जामुन ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं जामुन ट्रैक्टर। इस ये है ट्रैक्टर को जामुन जामुन का ट्रैक्टर ट्रैक्टर। बना दो। ये देखो बच्चों, मक्समैलन ट्रैक्टर, इसे हिंदी में कहते हैं खरबूजा इस ट्रैक्टर। ट्रैक्टर ये को है खरबूजा का खरबूजा ट्रैक्टर बना दो। ट्रैक्टर।